एंड वेलकम माय यूट्यूब चैनल। और आज हम बनाएंगे क्रिस्पी करारे सूजी के पापड़। तो आप भी बनाना चाहते हैं इस तरीके के करारे क्रिस्पी पापड़ तो मेरी वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये सूजी के पापड़। तो सूजी के पापड़ बनाने के लिए मैंने ये 2 कटोरी सूजी ली है, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च, और ये लिया है मैंने 10 गिलास पानी। इससे नाप के 2 कटोरी सूजी के हिसाब से 10 गिलास पानी, जिसको मैंने गरम करने रख दिया है पहले ही। तो देखिए पानी हो गया अच्छे से गरम। इसमें हम सूजी डाल देंगे, दूसरी कटोरी भी डाल देंगे। इसको लगातार चलाना है, नहीं तो ये चिपक सकता है पतीले में। इस तरीके से लगातार हमें चलाना है, नहीं तो ये चिपक सकती है। तो इसको 10 मिनट तक हम लगातार इसी तरीके से चलाएंगे। देखिए गाढ़ा होने लगा है, बैटर हमारा गाढ़ा होने लगा है और अच्छे से पक जाएगी सूजी 10 मिनट में। और थोड़ा गाढ़ा करते हैं इसको, फिर बताते हैं 10 मिनट बाद आपको। तो देखिए चलाते हुए मुझे 10 मिनट हो चुके हैं इस तरीके से। तो देखिए हमें इस तरीके का चाहिए बैटर। देखिए इतना पतला चाहिए, एकदम ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे हम इसको। तो देखिए अब चेक करके देखते हैं, 10 मिनट हो चुके हैं। तो हमें देखिए किस तरीके का बैटर चाहिए। इस तरीके का बैटर चाहिए, ना तो ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। तो देखिए अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो ये काली मिर्च है जो हमने कूट के रखी हुई थी, इनको भी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। 1 चम्मच जो जीरा लिया था वो भी डाल देंगे। 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। सबको करेंगे मिक्स और गैस को कर देते हैं बंद। तो देखिए गैस बंद कर दिया है मैंने, और इस तरीके से हमको मिलाना है सबको अच्छे से। तो देखिए अच्छे से मैंने मिला लिया है। तो अब आ चुके हैं हम छत पे धूप में, और बैटर को भी हम ले आए हैं छत पे। तो ये लिए मैंने, देखिए ये मैंने पन्नी ली है, इस पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया जिससे पापड़ चिपके नहीं। थोड़ा थोड़ा और डालेंगे तेल, जिससे पापड़ चिपकेंगे नहीं बिल्कुल भी। और इस तरीके से हाथ से पन्नी पे तेल लगा लेंगे। तो देखिए 1 चम्मच बैटर लेंगे हम, इस तरीके से फैलाएंगे चम्मच से एकदम गोल शेप में। तो देखिए आप कितना बड़ा बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। मैं इतना बड़ा बनाऊंगी तो मैंने इतना बड़ा डाला है बैटर। और थोड़ा गैप दे के इस तरीके से दूसरा फैलाएंगे। धूप में अच्छे से सूख भी जाते हैं फ्रेंड। तो देखिए इस तरीके से एक जगह डालते हुए फैलाएंगे। मैंने सभी पापड़ों को इस तरीके से बना लिया है धूप में बढ़िया से। तो देखिए 2 घंटे तक हमें इनको सूखने देते हैं। 2 घंटे बाद इनको उल्टेंगे हम, फिर बताते हैं आपको। 2 घंटे हो चुके हैं, इन पापड़ों को चेक करते हैं, उलटते हैं इनको। तो देखिए कोई सा भी, तो देखिए इस तरीके से आराम से उलट देते हैं इनको। देखिए इस तरीके से सभी को उलट दूंगी मैं। देखिए कितने बढ़िया से उलट रहे हैं ये। देखिए सभी को इस तरीके से उलट देते हैं। तो देखिए सभी को मैं इस तरीके से उलट लूँगी, फिर बताती हूँ मैं आपको। तो देखिए मैंने सभी पापड़ इस तरीके से पलट दिए हैं, और हम इनको और सुखाते हैं। एकदम सूखने पर कम से कम 1 दिन लगेगा इनको सूखने में, फिर बताते हैं आपको। हमारे ये पापड़ सूख चुके हैं। देखिए कितने बढ़िया, आवाज़ से पता चला सकते कितने बढ़िया सूख चुके हैं ये। मैं इनको तल के बताती हूँ आपको। तो तेल रख दिया है मैंने गरम करने के लिए। तेल एकदम गरम होना चाहिए, तेज़। तो तेल एकदम गरम हो चुका है, देखिए कितनी भाप आ रही है। तो मैं इसमें पापड़ डालती हूँ तलने के लिए। देखिए इस तरीके से तलूँगी।
दाबते हुए इस तरीके से जो सिक चुका है उनको मैं निकाल लूँगी इस तरीके से। तो इसको भी दबाते हुए तो देखिए कितने बढ़िया से सिक चुके हैं ये। इनको भी मैं निकाल लूँगी। बाकी के जो बचे हैं दूसरे बैच के भी इसमें डाल दूँगी मैं। देखिए तो सभी पापड़ मैं इस तरीके से सेक लूँगी। तो देखिए मेरे पापड़ एकदम तल चुके हैं। मैं आपको बताती हूँ कितने क्रिस्पी करारे बने हैं। मैं आपको तोड़ के भी बताती हूँ। आपको सूजी के पापड़ बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक अच्छी रेसिपी के साथ। बाय फ्रेंड।